आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।
क्योंकि मैं आप लोगों के लिए बेहद नहीं बहुत सारी वीडियो लाऊंगा। तो आप लोगों को कैसी लगी ये वीडियो? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।